हाय, वेलकम टू कार्तिकास किचन। आज मैं बनाने जा रही हूँ ब्रेड ऑमलेट। शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। इंग्रेडिएंट्स: ब्रेड 2 स्लाइसेस, एग्स 2, ऑनियन 1 मीडियम साइज बारीक कटी हुई, ग्रीन चिलीज 3 और 4 बारीक कटी हुई, हल्दी एक पिंच ऑफ और आधा टीस्पून रेड चिली पाउडर, नमक स्वादानुसार, ऑयल उसमें डालने के लिए, फ्राई करने के लिए। एक बाउल में एग्स को ब्रेक करके डालें। इसमें बारीक कटी हुई ऑनियन डालें, ग्रीन चिलीज डाल दिए, सॉल्ट स्वादानुसार, हल्दी एक चुटकी, रेड चिली पाउडर हाफ टी स्पून डालें। अब बीटर से अच्छी तरह से फेंट लीजिए। स्टव ऑन कर तवा रखें। तवे में एक हाफ टी स्पून बटर डालें और ब्रेड स्लाइस को हल्का सा सेंक लीजिए। इसे पलट लीजिए और हल्का शैलो फ्राई करके साइड में रख लीजिए। अब उसी तवे में ऑयल डालकर ब्रेड ऑमलेट का जो मिश्रण रेडी किए थे वो उसमें डालिए। ऑमलेट को हल्का सा फ्राई होने दीजिए। अब इसमें ब्रेड स्लाइस रखिए, थोड़ी देर और पकने दीजिए। ब्रेड स्लाइस को ऑमलेट से फोल्ड कीजिए। आप चाहे तो किसी भी तरह फोल्ड कर सकते हैं, दूसरी तरफ पलट के भी बना सकते हैं या इसी तरह मैंने जैसे किया है वैसे भी कर सकते हैं। ब्रेड ऑमलेट रेडी हो गया है। इसे ज़रूर ट्राई कीजिए बनाना। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।